जी दोस्तों, आज के व्लॉग के अंदर हम और ज़्यादा अंडे जो हैं हमारे पास आए हैं इंक्यूबेटर के अंदर लगाने के लिए। हम जल्दी से इंक्यूबेटर अंडे जो हैं वो सारे इंक्यूबेटर के अंदर भी लगाएंगे। इस व्लॉग के अंदर हम आप सबको दिखाएंगे कि किस तरीके से हमने दोबारा से अंदर सेटिंग करके अपने पहले अंडों की सेटिंग भी की और नए अंडे भी उसके अंदर सेटिंग किया। उसके बाद हम जो है अपनी मोली फ़िश की प्रोग्रेस चेक करेंगे कि हमारी मोली फ़िश ने फ्राइज़ दिए हैं या नहीं दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। और दोस्तों, आज हमारे पास और अंडे आए हैं इंक्यूबेटर के अंदर लगाने के लिए। एक भाई के बहुत ही प्यारे भाई वो कह रहे यार हमारे और अंडे हैं, हमारे पास अंडे वो भी अपने इंक्यूबेटर में लगा लो। तकरीबन 10-12 अंडे हैं। हम उसी इंक्यूबेटर के अंदर दोबारा अंडे लगाएंगे। पहले के हमारे अंडे हैच होने वाले हैं, जबकि तो हम फिर भी ये वाले अंडे जो हैं उसके अंदर हैच दोबारा से लगाएंगे, क्योंकि वो अंडे हम थोड़ा सा पीछे कर देंगे या आगे कर देंगे। जैसी भी सेटिंग बनाएंगे हम उसकी अलग सेटिंग बनाएंगे और इसकी अलग सेटिंग बनाएंगे और आपके साथ शेयर करते रहेंगे। दोस्तों, जो हमारे पास अंडे आए हैं एक भाई के, वो हम आपको दिखाते हैं। ये देखें क्या है, तो बाहर ही निकाल लो। देखो दोस्तों, भाई ने बड़े पैक करके अंडे भेजे हैं हमारे पास माशाल्लाह। ये अंडे अब लगाते हैं हम उसके अंदर इंक्यूबेटर के अंदर, तो फिर देखते हैं इंशाल्लाह क्या रिज़ल्ट आता है। ये एक अंडा लगता है क्रैक भी है, शायद मुझे नज़र आ रहा है। अब देखते हैं ये वाला अंडा, ये वाला। ओहो, ये तो अंडा क्रैक है। ये अंडा तो क्रैक निकला भाई। चलो जी, जो भी है नसीब है भाई का। हम ये अंडा ऐसे ही लगाएंगे इंशाल्लाह इसके अंदर और फिर इसका रिज़ल्ट चेक करेंगे तो आया कि क्या रिज़ल्ट हमें मिलता है। चलें लगाते हैं इंक्यूबेटर में और देखते हैं इनका रिज़ल्ट। इंशाल्लाह किसी दिन के बाद इनका रिज़ल्ट मिल जाना है हमें। जो भी रिज़ल्ट आएगा और आपके साथ शेयर होता रहेगा। तो चलते हैं हम जल्दी से इसको इंक्यूबेटर के अंदर लगा देते हैं और पहले अंडों की भी जो है वो सेटिंग जल्द से करते हैं। चलें जी दोस्तों, अब हम आ गए अपनी एवरी के अंदर। तो अब जल्दी से हम जो है ये अंडे लगाते हैं इसके अंदर इंक्यूबेटर के अंदर। ये देखें इंक्यूबेटर हमारा रखा हुआ है, तो इसमें पहले भी अंडे लगे हुए हैं हमारे और मज़ीद हम ये दोबारा अंडे इसके अंदर लगाने लगे हैं। तो इसके ऊपर हम जल्दी से मार्किंग भी करेंगे और इसके ऊपर हम देखते हैं मार्किंग का। तो वो हम इसके अंदर जल्दी से ना इसे खोल लेते हैं। इसमें माशाल्लाह हमारे पहले भी अंडे लगे हुए हैं और ये तकरीबन अंडों को हमारे लगे हुए कोई 17-18 दिन हो चुके हैं। इनका टाइम तो तकरीबन रोटेशन का ख़त्म हो चुका है। तो अब अंडों को जो है वो थोड़ा सा पीछे करके सेटिंग से लगा देंगे। उसके आगे आगे हम ये वाले अंडे जो हैं वो हम लगा देंगे, इसके ऊपर मार्किंग कर देंगे और हमें जिससे कि हमें पता चलता रहे कि हमारे अंडे कौन से हैं, जो हैच आने वाले कौन से हैं और जो अब लगाए हैं वो कौन से हैं। तो चलिए जल्दी से हम ना इन अंडों की सेटिंग करते हैं। जी दोस्तों, अब हमने कर लिया मार्किंग अपने अंडों के ऊपर। अब हम अंडे जो है हमने अंडों के अंदर से सेटिंग भी कर ली है अपने अंडों की, नए अंडे की रखने की जगह भी बना ली है। तो हम जल्द से जो है वो इसके अंदर अंडे रखते हैं। माशाल्लाह जो है हमारे पास 10 अंडे आए हैं। जो नए भाई हैं उन्होंने जो हमें अंडे दिए हैं वो 10 अंडे दिए हैं। 10 सॉरी 12 अंडे दिए हैं। तो ये 12 अंडों की जो है वो सेटिंग इधर हम करेंगे ऐसे। जल्दी से हम अंडे सेट कर लेते हैं। 12 अंडे हमने सेट करने हैं इसके अंदर। तो भाई लोगों, ये हमारे जो हैं अंडे सेट हो चुके हैं माशाल्लाह। तो बस अब देखते हैं इंशाल्लाह इनका रिज़ल्ट क्या आता है। और जो भाई ने दिए हैं ये देसी अंडे हैं, कुछ असली के हैं। अब देखते हैं इनमें से क्या चिक्स आते हैं और क्या चीज़ हमारे पास कितने आते हैं और कितने नहीं आते हैं। इसको हम जल्दी से कर देते हैं बंद। लो जी, हमारा जो इंक्यूबेटर हो गया है सेट। उसमें हमने जो अंडे हैं वो सेट कर लिए हैं माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त किस्म से। और इंशाल्लाह आप देखते हैं किस दिन के बाद।
तो दोस्तों अब हमने अपने इंक्यूबेटर के अंदर तो अंडे लगा दिए हैं भाई के। चलो अब देखते हैं इंशाल्लाह 21 दिन के बाद जो रिज़ल्ट आएगा वो भाई को बताएंगे, हम भाई को भी बताएंगे और हमारे साथ आपको भी दिखाएंगे इंशाल्लाह जो हमारे 21 दिन के बाद रिज़ल्ट आता है। बाकी भी तो कुछ अंडे हमारे पास हैच होने वाले हैं, कुछ थोड़े ही दिन है, तकरीबन 18 दिन तो हमारे पास हो चुके हैं, तो 3 से 4 दिन का टाइम हो रहा है। तो मज़ीद इंशाल्लाह बाकी अंडों में से भी हैचिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो वो भी इंशाल्लाह आपके साथ दिखाते रहेंगे। उसके अलावा हम आपको एक चीज़ और दिखाएंगे, जो हम काम पर से आए हैं और हमें आते सरप्राइज़ मिला है। हम आपको व्लॉग में तो नहीं दिखा सके, लेकिन हम उसके सामने क्या किया, लेकिन आपको ज़रूर दिखाएंगे कि वो हमारे पास क्या नई चीज़ आई है जो हमें आते के साथ बहुत ज़्यादा खुशी मिली है। बहुत ज़्यादा इंतज़ार के बाद चलें हम आपको भी दिखाते हैं। जी दोस्तों, जब हम काम पर से आए हमने हमारे पास जो है हमारी मूली फ़िश जिन्हें माशाल्लाह ये जो आप देख रहे हैं ये भाग रही है। इसने हमारे पास जो है वो बच्चे दे दिए थे, फ्राइज़ बहुत सारे फ्राइज़ दिए इसने, बहुत सारे चिक्स दिए हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चिक्स दिए हैं इसने हमारे पास। तो अभी हम आपको वो भी दिखाते हैं। ये जो है हमारे पास ये हमारे पास चिक्स आए हैं माशाल्लाह, देख कितने सारे चिक्स आए हैं। ये हमने सारे तो हमने सेव किया बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आके हमने, नहीं तो हमारी जो फीमेल्स हैं और जितने भी यानी कि इसके अंदर मछलियां हैं मोली फ़िश हमारी, वो सब इनको खा रही थी। कितने सारे तो बच्चे खा चुके थे। हमने अचानक देखा तो इसके अंदर माशाल्लाह फ्राइज़ का ढेर था, बहुत सारा ढेर था। तो हमने जल्द से जल्द क्या है को अपना इसके अंदर से फ्राइज़ को निकाला है और निकाल के हमने अलग कर दिया है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जितनी भी इसके अंदर घास कारपेट घास बिछी हुई है, तो बच्चे जितने भी चिक्स हैं वो सब इसके अंदर जो है ना वो छुप गए थे, जिसकी वजह से हमारे पास बचत हो गई थी। नहीं तो अगर हम थोड़े से भी लेट होते ना तो ये जितनी भी मछलियाँ हैं ना हमारी ये सारे के सारे फ्राइज़ खा जाती, सारे सारे ख़त्म कर देती। और माशाल्लाह हमारे पास अभी भी बहुत सारे फ्राइज़ हैं। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कम से कम भी हमारे पास 20-25 फ्राइज़ अभी भी बाकी हैं। ये हमने थोड़ी सी घास थी वो इसके अंदर रखी है ताकि कुछ इसके अंदर कुछ छुपना चाहें फीमेल चिक्स वगैरह जितने भी फ्राइज़ हैं, कुछ छुपना भी चाहें तो वो छुप सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि ये हाइडिंग प्लेस बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इनके सर्वाइविंग भी इसी तरीके से होती है, क्योंकि इनको छुपना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि हम अपनी सेफ्टी के लिए क्या उनको ख़तरा होता है किसी न किसी मामले में, किसी न किसी डर से वो डरते हैं, बच्चे हैं। तो इस तरह की घास या कोई चीज़ हाइडिंग प्लेस वगैरह रखनी चाहिए तो इसके अंदर ये छुप के बैठे रहें, और ताकि इनकी ग्रोथ जो है वो अच्छे से हो सके। ये खुराक के टाइम पे ही बाहर आते हैं, अपनी खुराक करते हैं और वापसी जाकर वहीं जाके छुप जाते हैं। तो ये हमारे नई अपडेट थी तो हमारी मोली फ़िश की। अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।